नमस्कार दोस्तों, आज मेरा ब्लॉग शुरू होता है गाड़ी लोडिंग करवाने से। फिर जाते हैं यार्ड में हो जाता है मेरा गाड़ी लोड करवाने के बाद फिर पहुंच जाते हैं पंप के पास। पंप पे पहुंचते ही डीजल भरवाते हैं, वहां से फिर आगे निकल जाते हैं। आगे निकलते ही दिखता है हमें हाईवे का रोड दिखते ही फिर आ जाते हैं हाईवे पे। हाईवे चढ़ने के बाद आ जाता है टोल टैक्स कटाने के बाद हम निकल जाते हैं कंपनी के लिए। अब मेरा मिनी ब्लॉग होता है ख़त्म। आप लोग को अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब, लाइक और फॉलो ज़रूर कीजिएगा।